पोहा, मुरमुरा और दाल रोस्टिंग हर रोज हजारों किलो रोस्ट होते हैं, लेकिन ट्रेडिशनल फर्नेसेस से इसलिए ज्यादा पोल्यूशन और फ्यूल कॉस्ट दोनों बढ़ जाते हैं। मैन्युअल फीडिंग, हाई एमिशंस और इनकंसिस्टेंट रोस्टिंग क्वालिटी ये पुराने सिस्टम की पहचान है। स्टीमैक्स का रिन्यूएबल एनर्जी कंबस्टर REC एक मॉडर्न सॉल्यूशन है जो ट्रेडिशनल फर्नेसेस को रिप्लेस करता है। मल्टी फ्यूल बायोमास पे चले, क्लीन और एफिशिएंट कंबशन के साथ। रिजल्ट 30 से 40% तक फ्यूल कॉस्ट सेविंग, कम पोल्यूशन और परफेक्ट रोस्टिंग क्वालिटी, हर बैच में कंसिस्टेंसी। अपग्रेड करें अपना रोस्टिंग प्रोसेस स्टीमैक्स REC के साथ।